क्या आप या आपके पास सोने वाला इंसान रात में जोर जोर से खर्राटे लेता है? जब हम सोते हैं, हमारे गले की मसल्स रिलैक्स हो जाती हैं। इस वजह से सांस की नाली थोड़ी सी सांकरी हो जाती है और जीभ हल्का सा पीछे गिर सकती है। जब हवा इस तंग जगह से गुजरती है, गले के सॉफ्ट टिश्यूज वाइब्रेट करते हैं और इसी वाइब्रेशन की आवाज को हम खर्राटे कहते हैं। अगर आप पीठ के बल सोते हैं, वेट ज्यादा है, नाक बंद रहती है या अल्कोहल लेते हैं, तो एयरवे और भी नैरो हो सकता है और खर्राटे बढ़ जाते हैं। नॉर्मल नींद में हवा आराम से आती जाती रहती है, लेकिन स्नोरिंग में एयर फ्लो रुक रुक कर आता है और अगर कुछ सेकंड्स के लिए सांस रुक जाए तो ये स्लीप एपनिया का साइन हो सकता है, जो हेल्थ के लिए सीरियस हो सकता है। इसका असर सिर्फ रात तक नहीं रहता, सुबह उठकर थकन, हेडेक और दिन भर नींद आना भी इसका सिग्नल हो सकता है। इसलिए करवट लेकर